So hello everyone, I am Purnima and today we are going to cover about the international dateline. Actually this concept jo aapka latitude or longitude wala video tha usme chhod gaya tha. So today we'll cover this international dateline. But before going further, I would like to discuss certain queries jo ki aaye the comments mein. So this was the question, NCERT tells about the total number of latitude is 180 degree. Theek hai? How is this? Please clarify. See, I will tell you here the three concepts which you have to remember. What did I say? This is your earth, okay? Longitudes kya hoti hai hamari? Latitudes kya hota hai? These are the horizontal lines which we draw from your equator towards the northern or the southern pole, right? So, agar humne 90 degree ka angle upar banaya aur 90 degree ka angle niche banaya, to kitne hote hain? 180 degree, right? So this is the first concept. If somebody asks you how many degrees of latitude, question ko aap please samajhiye, question ye hai ki how many degrees of latitude, then it will be 180 degree, okay? So how many degrees of latitude we are having, this is 180 degree. Now the another concept here is, see, again this is your earth, okay? Yahan se aapka equator hai, 0 degree pe, okay? And fir aapne yahan se draw kiya. सपोज आपने 11 डिग्री का एंगल जो है, सो सॉरी 11 डिग्री, जस्ट अ मिनट, आई विल मेक इट अगेन. दिस इज योर अर्थ एंड यहां से 0 डिग्री का एंड 11 डिग्री का आपने एंगल ड्रॉ करना स्टार्ट किया. दिस इज मान लो 1 डिग्री, दिस इज योर 2 डिग्री, देन 3 डिग्री एंड टिल हियर यू विल कम अराउंड 90 डिग्री. ठीक है, यहां पे भी सिमिलरली आपने 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री बनाते बनाते आप यहां पर आए एंड हियर यू विल फाइंड इन द सदर्न पोल व्हाट, 90 degree. ठीक है, नाउ सी हियर, इफ somebody asks यू द क्वेश्चन व्हाट इज द टोटल नंबर ऑफ लैटिट्यूड्स, ओके, नाउ द क्वेश्चन इज टोटल नंबर ऑफ लैटिट्यूड्स, तो कितने लैटिट्यूड्स हुए, ऊपर में कितने हुए 90, ओके, हियर कितने हुए अगेन 90, है ना, एंड दिस इक्वेटर, इक्वेटर इज ऑल्सो वॉट, इट इज अ लैटिट्यूड 0 डिग्री. तो हियर वी हैव नॉट कैलकुलेटेड दिस इक्वेटर राइट नाउ, अभी हमने बस 90 लिया है, 90 लिया है. अगर हम इक्वेटर को ले लेते हैं इट विल कम अराउंड 180 डिग्री, 181 डिग्री सॉरी. ठीक है, सो द क्वेश्चन इज व्हाट इज द टोटल नंबर ऑफ लैटिट्यूड्स, तो टोटल नंबर ऑफ लैटिट्यूड्स इज व्हाट, इट इज 181 डिग्री, क्योंकि यहाँ पे हम लोग इक्वेटर को इंक्लूड कर रहे हैं. बट हाउ मेनी डिग्रीज ऑफ लैटिट्यूड, दैट विल बी योर 180 डिग्री. नाउ द थर्ड कॉन्सेप्ट हियर, सी अगेन दिस इज योर अर्थ, your equator. So if somebody asks you how many parallels are there, okay, now the concept is parallels, how many parallels are there, see again aapne parallel draw karna start kiya. Parallel kya hai, horizontal line hai jo ki aap northern aur southern hemisphere mein draw karte ho. Again aapne draw karna start kiya, okay, when you will come to this point, this north point and this southern point, so here you are not, see here you are not drawing any parallel here, क्योंकि 89 degree के पास आके आपका last जो parallel बन रहा है वो आपका 89 degree पे बन रहा है, right? 90 degree पे आप कोई parallel draw नहीं कर रहे हो, it's just a pole, it's just a point, northern यहाँ पे north pole and the another is your south pole, it's just a point, there you are not drawing any kind of parallel. So if somebody asks you how many parallels are there, parallels कितने हो गए आपके, 89 in northern hemisphere, 89 इन सदर्न हेमिस्फेयर एंड वन इज योर व्हाट, इज योर इक्वेटर, तो कितने हो गए ये 179. तो इस तीन क्वेश्चन को आपको याद रखना है, हाउ मेनी डिग्रीज ऑफ लैटिट्यूड, हाउ मेनी डिग्रीज ऑफ लैटिट्यूड वी आर हैविंग, 180 डिग्रीज ऑफ लैटिट्यूड, ये जनरल स्टेटमेंट है कि वी आर हैविंग 180 डिग्रीज ऑफ लैटिट्यूड. बट क्वेश्चन अगर ये पूछा जाता है व्हाट इज द टोटल नंबर ऑफ लैटिट्यूड, टोटल नंबर ऑफ लैटिट्यूड क्या हो गए, 90 ऊपर 90 नीचे एक इक्वेटर, कितने हो गए 181. Now how many parallels are there? Parallels क्या है? We are drawing this horizontal line. North pole और south pole पे आप parallel draw नहीं कर रहे हो. Then what is that? 179. I hope now it is clear to you all. So let's move to the next slide. This slide I have shown you before also. कि जब हम eastern side में जाते हैं तो हर 15 degree पे there is an increment of 1 hour हर 15 degree पे. ठीक है? देन अगेन हम इस साइड जाते हैं वेस्टर्न साइड में, देयर इज अ डिक्रीमेंट ऑफ 1 आवर, क्यों, बिकॉज द सन रेज आर मूविंग फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट, ओके. सो नाउ सी हियर,
दिस इज योर इंटरनेशनल डेट लाइन. एज द नेम सजेस्ट, वॉट इज दिस इंटरनेशनल डेट लाइन? सो दिस इज समथिंग यू हैव टू डू विद डेट. डेट से है क्योंकि इंटरनेशनल डेट लाइन इज समथिंग वी हैव टू डू विद डेट. सो दिस इज द लाइन वेयर डेट चेंजेस बाय एग्जैक्टली वन डे व्हेन इट इज क्रॉस्ड. ओके, सो दिस यू हैव टू रिमेंबर. पहले वाले वीडियो में मैंने बोला था कि जीरो डिग्री इज योर व्हाट जीएमटी, दैट इज ग्रीनविच मेरिडियन टाइम. उसके जस्ट अपोजिट जो 180 डिग्री का एंगल फॉर्म होता है वहां पे इंटरनेशनल डेट लाइन को ड्रॉ किया गया. सो दिस इज योर इंटरनेशनल डेट लाइन. ओके, सो दिस यू हैव टू रिमेंबर, ये इंटरनेशनल डेट लाइन है, 180 डिग्री है यहाँ पे. सो इफ यू आर मूविंग टूवर्ड्स दिस साइड, हर 15 डिग्री पे क्या हो रहा है, 1 आवर का देयर इज अ इंक्रीमेंट ऑफ 1 आवर. सो व्हेन यू आर रीचिंग हियर, सी यहाँ पे आप जब पहुंच गए हो तो कितने हो गए, 12 आवर्स हो गए. ओके, बिकॉज व्हेन वी आर मूविंग 15 डिग्रीज अहेड वी आर गेनिंग 1 आवर. ठीक है, तो यहाँ पे आप आगे 12 आवर्स हो गए आपके. देन नाउ यू आर मूविंग टूवर्ड्स द वेस्टर्न साइड, अगेन देयर विल बी डिक्रीमेंट ऑफ 1 आवर. सो टिल द टाइम यू आर रीचिंग हियर अराउंड 180 डिग्री, यहाँ पे अगेन आप सोचो दिस इज योर 180 डिग्री सपोज, तो कितने आवर का टाइम डिफरेंस हो जाएगा, 12 आवर. ओके, सो इफ यू आर सीइंग फ्रॉम दिस पर्टिकुलर पॉइंट, दिस 12 आवर एंड दिस 12 आवर, हाउ मच, 24 आवर्स. ओके, सो टोटल वी हैव हाउ मच टाइम डिफरेंस, 24 आवर्स का टाइम डिफरेंस है. इफ यू आर सीइंग फ्रॉम दिस पर्टिकुलर पॉइंट, अगर हम यहां से देख रहे हैं तो आपको 24 आवर का टाइम डिफरेंस मिल जाएगा, राइट? इसका मतलब ये है, सी अगर हम यहां से स्टार्ट कर रहे हैं, वी आर मूविंग फ्रॉम दिस साइड एंड द अर्थ हैज टेकन द एंटायर राउंड, तो दिस एरिया, दिस पर्टिकुलर एरिया विल हैव व्हाट, 24 आवर अहेड ऑफ दिस साइड, एग्जैक्टली दिस साइड. ठीक है, सो दिस डेट चेंजेस बाय एग्जैक्टली वन डे व्हेन इट इज क्रॉस्ड. तो सपोज यहां पे 8 मार्च है, सो दिस इज योर 8 मार्च, दिस पर्टिकुलर एरिया. सो इसके जस्ट दिस साइड, योर ईस्टर्न साइड, यू विल हैव व्हाट, 7th मार्च. सी नाउ डोंट गेट कंफ्यूज बिटवीन योर ईस्टर्न हेमिस्फीयर एंड वेस्टर्न हेमिस्फीयर एंड ईस्ट एंड वेस्ट. व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट ईस्ट एंड वेस्ट हियर, आई मीन इज दैट अगर आप इंटरनेशनल डेट लाइन का ये देखो, ठीक है, दिस इज द लाइन, दिस साइड इज योर व्हाट, दिस साइड इज योर ईस्टर्न हेमिस्फीयर, दिस साइड इज योर वेस्टर्न हेमिस्फीयर. बट When we are seeing it from this international date line, तो आपकी east और west क्या हो जाएगी? This will be your east and this will be your west. ठीक है? So ये याद रखना है, इसमें confused नहीं होना. I am not talking about eastern or western hemisphere here. I am talking about with respect to what, international date line. International date line के eastern ये this side है and west is this side. Okay? So see here again. So while going eastward, gain of 12 hours when reaching 180 degree from GMT, as I have told you, आप इधर आओगे तो 12 hours का आपको gain हो रहा है. Then while going westward, loss of 12 hours when reaching 180 degree for GMT. Okay? So total time difference of 24 hours, you will see the whole day between the two sides of 180 degree meridian. ठीक है, तो जैसा कि मैंने आपको बोला कि जब ये अर्थ मूव कर चुकी है यहाँ पे ऑलमोस्ट 24 आवर्स जो है, that has already been covered, and this is your 8th March, and this place, this side, is still your in 7th March. Okay? This is still in your 7th March. So suppose आप में से किसी का भी birthday 8th March को होता है, you go to this place, आप बहुत खुश हो that your birthday is there and you are going to celebrate that your birthday here. ठीक है? 8th March को पूरे दिन you have enjoyed a lot, you have celebrated a lot. So जब 12 बजने लगे, जब रात होने लगी, देन यू स्टार्टेड थिंकिंग, यार आई हैव नॉट एंजॉयड द वे आई शुड हैव, आई नीड वन मोर डे ऑफ माई लाइफ ऑफ दिस बर्थडे. तो आप क्या करोगे, आप ये इंटरनेशनल डेट लाइन क्रॉस करोगे. ठीक है, 12 बजे रात में आपने इंटरनेशनल डेट लाइन क्रॉस किया, अगेन यू हैव दिस एंटायर 8th मार्च विथ यू टू सेलिब्रेट, राइट? सिमिलरली सपोज आप यहाँ पे 7th मार्च में हो, 8th मार्च जैसे ही हुआ, सुबह 8th मार्च हुई एंड यू हैव वेरी इंपॉर्टेंट वर्क क्रॉसिंग एंड यू हैव टू क्रॉस दिस इंटरनेशनल डेट लाइन. सो आपने 8th मार्च को ये अगर क्रॉस कर लिया और आप यहाँ आ गए, तो दिस प्लेस इज नाउ इन 9th मार्च, द कैलेंडर इज 9th मार्च हियर. ओके, सो यू हैव लॉस्ट अ डे ऑफ योर लाइफ. ओके, सो वी कैन से हियर दैट
अ पर्सन क्रॉसिंग द डेट लाइन फ्रॉम योर ईस्ट टू वेस्ट लूजेज अ डे. ठीक है, यहाँ से अगर आप यहाँ चले गए तो यहाँ पे पहले क्या था, 8th मार्च था, एंड नाउ यू हैव डायरेक्टली एंटर्ड इनटू व्हाट, 9th मार्च. सो यू हैव लॉस्ट अ डे. व्हाइल क्रॉसिंग द डेट लाइन फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट यू विल गेन अ डे. ठीक है, कैसे आपने अपने बर्थडे सेलिब्रेट किया, दो दिन. ठीक है, सो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ योर इंटरनेशनल डेट लाइन. इफ यू हैवंट अंडरस्टूड इट डू लेट मी नो, आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन इट वन मोर टाइम. ओके, सो इन द नेक्स्ट वीडियो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया एंड how these Himalayas have been formed and kya kya important peaks hain, ranges hain. So this particular physiography of India is very important. So we are going to discuss this topic in our next video. So till then, bye bye, take care.